अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज बहुत पानी आ गया है डेग में। तो जो भाई हमारे साथ जा रहे हैं हम आपको अभी दिखाते हैं। तो गाइस अभी हमारे साथ आ चुके हैं अब्दुल अली भाई। जल्दी दिखाएं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं भाई? हम ठीक भाई, आप सुन। तो अभी दूसरे भाई हमारे साथ हैं सुभान भाई। अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो गाइस अभी हम आपको वहाँ पे पहुँच के तो गाइस अभी हम यहाँ पे पहुँच गए हैं। बहुत ज़्यादा पानी है, इधर देख सकते हैं। ये सैलाब की निशानी है, ये सैलाब की निशानी ऐसी है सुभान भाई जी, ऐसे ही है बिल्कुल। सैलाब की निशानी है। वो आगे देख सकते हैं, वो पुल के फुल ऊपर। वो देखें, ये पुल से देखें। ठीक है, तो भाई जान वहाँ आई है। पानी है। हम आपको यही अपडेट देंगे कि नीचे ना सोए, बहुत ज़्यादा पानी है। ये ऐसे गार्डन में फेज 2 का की डेग है, वहाँ से ये पानी काम खतरे वाली। गाइस आप ये देख सकते हैं, वो मेरे पीछे देखें, वहाँ भी बहुत आई है। देखने पानी फुल तेज़ी से जाई जा रहा है। पानी जो है वो किनारे तक आ गया है। 40 फीट की ये डेक है और फुल पानी भरा हुआ है इधर। तो मेरा तो दिल करता है कश्ती चलाएं। तो गाइस अल्लाह से हमारी यही दुआ है कि अल्लाह खैर करे। बाकी रज़ा भाई इस पे आपकी क्या राय है? यार कुछ नहीं, बस जाए नमाज खोल लें जी भाई, ठीक है, दुआएं करें, अल्लाह से तौबा करें। और ना इधर देखें जरा। कल मैं यहाँ पे ला रहा हूँ एक बोट है जी भाई। कल यहाँ पे सफरिंग करेंगे। सफरेंगे फिशिंग। फजान भाई मेरा एक सवाल है, अगर इस पानी में कोई बंदा जाए स्विमिंग करने के लिए तो वो कितनी देर में ऊपर आ जाएगा? ये भाई ये मुझे पता नहीं है कितनी देर में ऊपर है। नहीं मुझे पता है। ऊपर उसने तभी आना जब उसने मरना है, मर के ऊपर आएगा। ये देखें, इतने गहरे पानी में कोई कर सकता है स्विमिंग? ये देखें, ये गाड़ी गुजर रही है। ठीक है, तुम क्या कर सकते हो? मैं स्विमिंग कर सकता हूँ इसमें, ये कौन सी बड़ी बात है। हम चलो ठीक, बाकी यही लगा देना। ठीक है। मौसम तो जरा चेक करेगा, फुल प्यारा मौसम है। ओ मैं गिर गया। कुदरत है ये। तो ये देखें, ये अभी भाई पानी में उतरने लगे हैं। तो बहुत मज़ा आना इनको। मेरा भी बहुत दिल कर रहा था इनके साथ ही हम बोट में जाएं। और ये वो आगे आपने देखी होगी इनकी पोर्च मस्टैंग। भाई ज़रा इनके काम चेक करें, इनको देख के तो हमारा भी बहुत दिल कर रहा है हम भी शिप में बैठें। और हम भी ऐसे ही, मैंने व्लॉग में आपको बताया ही था कि दिल कर रहा है बोट चलाएंगे। ये देखें, इनको देख के हमारा और ज़्यादा दिल कर रहा था बोटिंग का। तो ये बहुत मज़े कर रहे हैं इधर। तो आप भी सोच रहे होंगे कि कितना मज़ा आएगा इधर। बहुत ज़्यादा मज़ा आता है इधर। तो आप भी ज़रूर आएँ। 20 रुपये टिकट लें और इनसे बोटिंग करें। 20 रुपये टिकट है जी। तो गाइस वो देखेंगे जा ही रहे हैं, फुल मज़े कर रहे हैं। और ये इधर देखें, पब्लिक भी बहुत ज़्यादा है इन्हें देखें। बन गया। उस दिन हमने आपको सुस्त शेर दिखाया था, भावों को दिखाते हैं चलाकू उसकी। ये है। हाँ भाई, ओ प्रो भाई ठीक है भाई, इसकी आंखों को देख के खौफ आता है। ऐसे ही है। ये इसकी बेटी है। बेटी नहीं, वाइफ है इसकी। ओहो, इसकी वाइफ है। ये देखें, हाथ लग गया अभी। ये ना ये देखो, ये नीचे देखो, ये देखिए गाइस। इसकी आंखों में ये लगा दिया। अच्छे रे। संग को लग गया। ओए ना लगे। ओए अब ना करना। इसकी आंखें देखिए, जूम करो, जूम करो। एक ये शेर है और एक वीडियो बना रहा है। तो गाइज वहाँ से हम आ चुके थे। तो अभी हम जा रहे हैं टिक्के लेने, क्योंकि हमारे घर आ चुका है मेहमान राव वाली से। तो अभी हम आपको वहाँ पहुँच के मिलते हैं। तो गाइज प्लान हमारी होगी थी चेंजिंग। तो फिर बाद में हम ले गए जैसे कि
ये देखें, ये हम कढ़ाई लेकर आए हैं। होए होए होए, अंत बला की कढ़ाई है, फुल मज़े ही। तो इधर ये मामा जी रोटियाँ बना रहे हैं। तो अभी गाइस हम लोग करते हैं, आपको हमारा व्लॉग बहुत अच्छा लगा होगा तो गाइस सब्सक्राइब भी कर दिए करें। क्या हो गया, मुक्के मारा करें ऐसे ऐसे सब्सक्राइब के बटन। तो उम्मीद करते हैं आप लोग को हमारा व्लॉग अच्छा लगा होगा। तो सब्सक्राइब बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, कमेंट भी करें और लाइक भी करें। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम।